हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अभी हम निकलने वाले हैं यहाँ से पाकिस्तान के लिए। हमने जाना है अभी एयरपोर्ट। तो सबसे पहले हम जाएंगे मेट्रो स्टेशन सबवे, जो कि यहाँ से 15 मिनट की दूरी पे है। और वो इसलिए क्योंकि मैंने अभी ट्रैवलिंग करनी है बहुत ज़्यादा। हम निकल रहे हैं यहाँ से चाइना से। अभी मैं फ़िलहाल चाइना में हूँ, यहाँ यूनिवर्सिटी में, इधर चांगशा में। तो मैं निकल रहा हूँ दूसरी सिटी के लिए सुबह सुबह, और वहाँ से फिर एक और सिटी जाना है, और वहाँ से फिर पाकिस्तान, और पाकिस्तान से फिर आगे एक और कंट्री में जाना है। तो फ़िलहाल अगले कुछ दिनों में मैंने बहुत सारी ट्रैवलिंग करनी है, जिसके लिए मैंने अभी व्लॉगिंग शुरू की है। तो आइए, ये है जी हमारा सामान जो हमने साथ लेके जाना है, क्योंकि हमने इस रूम को खाली करना है। ये है हमारा रूम, जो कि सिंगल सेपरेट रूम है मेरा। और ये लैपटॉप पड़ा है, वो भी एक लैपटॉप है, ये पड़ा है लैपटॉप, और बाकी ये चीज़ें। तो ये मैंने बैग ऑर्डर किया है, देखते हैं कि बैग कैसा आया है। ये है बैग जो कि मैंने ऑर्डर किया था ताओबाओ से। ताओबाओ यहाँ पे ऑनलाइन ऐप है, जो कि हम कुछ भी वहाँ से बाय कर सकते हैं। मैंने कुछ पूछा मैंने कुछ। ये सामान हमने अपना पैक कर लिया है, जो कि हमारे हैं 2 बैग। एक ये बैग है, इसमें ऑलमोस्ट है 21 kg, 21 किलो इसमें है। और ये है हमारा हैंड कैरी, और ये है हमारा शोल्डर बैग, जिसमें लैपटॉप वगैरह है, चार्जर्स वगैरह, ये चीज़ें। और बाकी ये सामान मुझे यहीं छोड़ के जाना पड़ रहा है, क्योंकि और जगह है नहीं, बैग फुल हो गए हैं। बाकी सामान यहाँ पे जो दोस्त वगैरह मेरे हैं वो देख लेंगे। तो अभी हम निकलने वाले हैं यहाँ से थोड़ी ही देर में, 10-15 मिनट में, क्योंकि अभी सुबह के 6 बजे हैं यहाँ, क्योंकि बाहर भी बहुत अंधेरा है। अभी नमाज़ पढ़ी है, नमाज़ पढ़ के तो अभी निकलते हैं। ये देखें, अभी बहुत अंधेरा है। तो अभी हम निकलेंगे यहाँ से मेट्रो के लिए, सबवे के लिए। 15-20 मिनट लगेंगे वहाँ तक जाने के लिए। दोस्त वगैरह वो भी अभी आ रहे हैं। तो फिर हम एक जाएंगे, चाइना का सिटी है चोंगचिन, वहाँ से हमारी फिर फ्लाइट है, और देन पाकिस्तान। 1 hour later. ये है हमारा चंगशा एयरपोर्ट। अभी हम हैं यहाँ पे चंगशा एयरपोर्ट पे, और ये सारा, ये हमारे साथ हमारे सामान भी है। ये सारे जहाज़ खड़े हैं, श्यामन एयरलाइंस का है, और इस साइड पे है ड्यूटी फ्री। सिक्योरिटी वालों ने हमें रोक लिया था मैं नहीं मानता चेकिंग में, क्योंकि हमारे बैग में कुछ निकल आया था, और वो था थर्मामीटर। भूल गया था मैं, थर्मामीटर बैग में ही रह गया था। तो उन्होंने सारा बैग चेक किया, एक एक चीज़ निकाल के, कि भाई ये किधर लेके जा रहे हो, इसको बाहर निकालो। और तो इसलिए, और ये है भी डोमेस्टिक फ़्लाइट, इसलिए इतना रश भी नहीं है इधर। सारी चाइनीज़ एयरलाइंस, श्यामन एयरलाइंस, चाइना साउथर्न है सामने, ये है चाइना साउथर्न। बहुत थक गया हूँ, पूरी रात सोए नहीं हम। सारी रात हम ताश खेलते रहे, कार्ड खेलते रहे, और सुबह को फ़्लाइट है। आज पूरा दिन 2 फ़्लाइटें हैं आज, और कल भी 2 फ़्लाइटें हैं। तो ये 2-3 दिन तो बस बहुत जलील होने। ये है 1 से 30 गेट, और जो हमारा गेट है वो है 25। तो फ़िलहाल 940, ये है 940, CZ 3807, गेट नंबर 25। लेट्स गो टूवर्ड्स गेट नंबर 25। देखते हैं उधर जाके। ये है एयर ट्रैवल, प्लीज बी क्विक टू द एयरक्राफ्ट, वी आर गोइंग। सामने है गेट नंबर 1 से 22 और 23 से 30 तक। तो वहीं पे भी हमारा गेट है, वो है आई थिंक हमारा जहाज़ वो खड़ा है, चाइना साउथर्न, दूसरे नंबर वाला। जहाज़ में जाके थोड़ा बहुत सो जाएंगे। 3 घंटे का ही है मेरे ख्याल से, चंगशा टू चंगदू, हाँ ऑलमोस्ट 3 घंटे है। देखते हैं, कुछ देते भी हैं, ब्रेकफास्ट तो देंगे। 3 hours later. तो अभी बोर्डिंग हमारी हो गई है। तो गेट नंबर है 207, वो यहाँ पे ही होगा। तो चलते हैं अपने गेट की तरफ।
हाँ, फ्लाइट असल में थी 8 बजे की ना, तो 1.5 घंटा डिले हो गई है बैड वेदर की वजह से, क्योंकि मौसम बहुत ख़राब होता है उरूमची में ना, बर्फ़ पड़ती है, बहुत ज़्यादा स्नो होती रहती है उधर, तो शायद उसी वजह से ही हमारी फ़्लाइट डिले हो गई थी 1.5 घंटा, ऑलमोस्ट 1 घंटा 50 मिनट। तो अभी देखते हैं कि क्या सूरत हाल है, अल्लाह करेगा मज़ीद डिले नहीं होगी और हम टाइम पे ही पहुंच जाएंगे। ये दूसरी फ़्लाइट है आज, पहली चांगशात से इधर तक थी चंगदू से, अब चंगदू से अरूमची है, और कल सुबह फिर है अरूमची से इस्लामाबाद। 207 किधर है? 207 आगे ही है, देखते हैं 207 किधर है। ये सारे जहाज इधर खड़े हैं साइड्स पे। अभी अभी लैंडिंग हुई है हमारी इस जहाज से। तो ये देखें, बर्फ़ देखें, स्नो देखें, बहुत ही हैवी किस्म की ना बर्फ़बारी इधर हो रही है, और सामने हमने जाना है बस में भी। बहुत ज़्यादा स्नो है ना इधर। ये एक जहाज है, ये अभी लैंडिंग की है ना हमने किसी जहाज से, और ये एक दूसरा है। तो जल्दी जल्दी अंदर जाते हैं।下班了，妈逼没有狼头了就。我差点以为这是你的笑。是。भाग रहे हैं सारे, बर्फ की वजह से बहुत सर्दी है, ऑलमोस्ट -12 -14 तक है। ये देखें सारी बर्फ ही बर्फ है। ये सारे चाइनीज खड़े हैं। ओह, तो फाइनली हमें अपना तीसरा बोर्डिंग पास भी मिल गया है। तो ये हो गया है, 3 बोर्डिंग पास हमारे पूरे हो गए हैं। ये है हमारी आखिरी फ़्लाइट चाइना से इस्लामाबाद, और ये है अरूमची एयरपोर्ट। जब हमने कल रात को लैंड किया इधर, उस वक्त स्नो हो रही थी, तो हमारी जो लैंडिंग हुई है वो भी स्नो में हुई है। तो अभी भी देखें ना, बहुत स्नो, बर्फ़ पड़ी है बहुत ज़्यादा बाहर। तो इसी वजह से हमारी फ़्लाइट भी डिले हो गई है, कुछ मेरे ख्याल से आधा 1 घंटा डिले हो गई है। तो लेट्स सी क्या होता है। ये तो बिल्कुल ही सुनसान पड़ा है, कोई बंदा भी नहीं है, बस वही इसी फ़्लाइट वाले हैं, कोई का दो बैठे हैं और कुछ आ रहे हैं, कोई भी नहीं है इतनी सुबह 4-5 बजे। हाँ, देखें क्या होता है। इंशाल्लाह आफ्टर 3 आवर विल बी इन पाकिस्तान, इस्लामाबाद।